आखिर कैसे पैदा करें नॉर्मल बजीज से रेनबो बजीज। सो दोस्तों, अगर आप बजीज पैरोट पालते हैं और आपने बजीज पैरोट अपने घर में रख के रखें तो सभी का मन होता है कि उनसे अच्छे अच्छे कलर बने और बहुत ही अच्छी आप उनसे ब्रीडिंग लें, जिससे कि उनके बच्चे जब भी निकलें वो बहुत ज़बरदस्त कलर के हैं। और सबसे ज़्यादा फेमस कलर होता है हमारे सबके बीच में रेनबो का दोस्तों। तो रेनबो सभी चाहते हैं। आज मैं आपको बताता हूँ रेनबो का पेयर कैसे बनता है और बाकी के जो कलर होते हैं वो कैसे कैसे बनते हैं। तो रेनबो कलर बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको एक क्लियर विंग की फीमेल चाहिए होगी और येलो हेड का मेल चाहिए होगा। इन दोनों का पेयर अगर आप लगाते हैं तो आपको डेफिनेटली दोस्तों रेनबो बहुत अच्छी क्वालिटी का बन के यहाँ पर मिलने वाला है। और रेनबो का अगर आप पेयर लगाएंगे तो डेफिनेटली रेनबो आपको मिलेगा ही मिलेगा।